नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बता रहा हूँ एक 4-in-1 उपाय। 4 समस्याओं का समाधान सिर्फ एक उपाय। यदि आपको त्वचा संबंधित प्रॉब्लम है, यदि आपको एंजाइटी की समस्या है, यदि आपको सांस लेने में प्रॉब्लम है और यदि आपको अनिद्रा की प्रॉब्लम है यानी आइंसोमेनिया है, तो उस कंडीशन में आपको रात को सोने से पहले कपूर की एक छोटी सी पीस पर आपको तेज पत्ता जलाना है और उसका धुआं अपने पूरे घर में करना है। तेज पत्ते का धुआं करके घर में सो जाइए, सभी समस्याओं का समाधान हो जाएगा, टेंशन खत्म हो जाएंगी, तनाव खत्म हो जाएगा और बहुत रिलैक्स होकर आपको नींद आएगी। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।